Hello everyone, my name is Ravi Ranjan. In the chapter Momentum, Impulse and Collision, today I will discuss mainly about 2D collision or you can say oblique collision. Okay. In last video lecture, I have given you idea about 1D collision. You know 1D collision means after impact, body will move on the same straight line. Clear? But unlike 1D collision, in 2D, body will move on different straight line. So that is the basic difference between 1D and 2D collision. Clear? So let me discuss the 2D collision. So today's topic is 2D collision. Or you can say oblique collision. So from the term, it is clear, after impact, body will move on different straight line. So you may write in this way, the body are not moving on a same straight line. I mean to say just before and just after collision. Just before and just after collision. Okay. So simple sa concept hai ki agar collision ke baad different straight line pe body ja raha hai, so that is known as the 2D collision. Clear? If I consider collision between frictionless disc or you can say a smooth disc sphere or interaction of disc with plane surface, a sphere with plane surfaces. So if velocity just before collision, not along the line joining center, clear, then you will observe after impact body will move on different straight line. Clear? So for collision between a smooth sphere, that means frictionless. ठीक है, स्फेयर्स हो सकता है, डिस्क हो सकता है, सिलेंडर भी हो सकता है, एंड इट्स इंट्रैक्शन विथ स्मूथ. Okay, spheres, disc, or with plane surfaces. Okay, if velocity not along the line joining centers, that gives after impact body will move on different straight line. That means after impact, or you can say collision, body will move on different straight line. Is it clear? So that's why it is, you can say, two different straight line pe body move kar raha, so it is known as the 2D collision. Okay, to explain it, I am taking a diagram, that means interaction between the spheres. Okay, so like if we consider two spheres, like here it is M1, okay, and another sphere, it is M2, okay. So that line
इट विल बी द लाइन ज्वाइनिंग सेंटर. और हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं कि स्मूथ स्फेयर्स है. इफ आई अज्यूम वेलोसिटी डायरेक्टेड अलोंग इन दिस वे, वेलोसिटी इस तरह से डायरेक्टेड है, ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड चलो मान लो u1 है. और m2 का सिमिलरली, m2 विल हैव वेलोसिटी u2 एंड इट इज एट एन एंगल थीटा 2. और चलो फर्स्ट के लिए मान रहे हैं कि थीटा 1 पे. सो दैट सिचुएशन इज बिफोर कोलिजन, जस्ट बिफोर कोलिजन. ओके, सो हियर वेलोसिटी नॉट अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग सेंटर. नाउ कंसिडर द इंट्रैक्शन. ओके, इंट्रैक्शन सिचुएशन इफ आई इंडिकेट इट एज, साइज हम थोड़ा इंक्रीज कर दे रहे, सो डायग्राम नीट एंड क्लीन हो. ओके, यू हैव टू कंसिडर द इंट्रैक्शन. ओके, सो हियर टू मास m1 एंड m2. अब जैसे ही इंट्रैक्ट होगा तो यहाँ पे इम्पल्स एक्ट होगा. नाउ इम्पल्स क्या हो रहा है, इम्पल्सिव फोर्स आ रहा है, दैट मीन्स फॉर अ शॉर्ट टाइम इंटरवल लार्ज फोर्स विल एक्ट. तो किस डायरेक्शन में आपको इम्पल्स एक्ट होगा इस पे ध्यान देना है, ठीक है. सो वन ऑफ द फोर्स यू विल ऑब्जर्व, इट विल एक्ट अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग सेंटर और इट इज ड्यू टू द नॉर्मल इंट्रैक्शन, ठीक है. सो एक इम्पल्स इस डायरेक्शन में आ रहा है, दैट इज आईसी बोलो, इम्पल्स ऑफ कोलिजन, या फिर आप इसे आई एन भी बोल सकते हो, दैट इज द नॉर्मल इम्पल्स. ओके, सो ड्यू टू नॉर्मल नॉर्मल फोर्स देयर विल बी इम्पल्स, दैट इज आई सी और यू कैन से आई एन. हियर आई एन इज, और यू कैन से आई सी, इट इज इंटीग्रल एन डी टी, और यू कैन से इट इज द इम्पल्स ड्यू टू कोलिजन, इम्पल्स ड्यू टू कोलिजन. ओके, सॉरी, डेट मास एज एम वन, सो इट इज एम वन. ओके, नाउ लुक हियर, क्लियरली ड्यू टू इंट्रैक्शन इम्पल्स विल एक्ट. सो ऑन एम वन इम्पल्स इट विल एक्ट इन दिस डायरेक्शन, एंड ऑन एम टू इम्पल्स इट विल बी डायरेक्टेड जस्ट अपोजिट टू डेट वन. So it is again IC or you can say IN. Both impulse you can say have equal magnitude, but direction will be opposite. Now can I say that line as the common tangent line? That is tangent to both a sphere or disk. Okay. So this line is the common tangent line. Common tangent line, okay, or that line you can say it is common normal. On in short, you can use it at CN, ठीक है. So basically आप क्या देख रहे हो कि जब interaction हो रहा है तो common normal के along impulse आ रहा है. So इस impulse के कारण इस direction का velocity component change होगा. Now what happened along the common tangent? You can say along common tangent impulse due to friction it is zero, ठीक है. So indicate कर रहे हैं velocity component along common tangent remains unchanged. That means after impact you will observe इस direction का जो velocity component है वो as it is रहेगा. Now before impact velocity किस तरह से था उस पर हम लोग देख लेंगे. So before impact आप देख रहे हो कि velocity u1 है इस direction में, ठीक है, at an angle theta 1, clear. और m2 mass का velocity इस direction में हम consider किए थे, और better है थोड़ा और इंक्लाइन करके हम इंडिकेट कर रहे हैं, इट इज एट एंगल थीटा 2. सो इफ यू रिजॉल्व द वेलोसिटी कंपोनेंट इन टू डायरेक्शन, वन अलोंग द टेंजेंट, क्लियर, सो दैट कंपोनेंट यू कैन से इट विल बी यू वन
sine theta 1. Clear? Similarly, component of u2 along common tangent, it will be u2 sine theta 2. So since there is no frictional impulse, that is the frictional impulse, frictional impulse. Clear? Since I am considering a smooth sphere or disk interaction, so you can say there is no frictional impulse, so velocity component, or you can say momentum along the direct common tangent, it will remain unchanged. So ye jo component hai velocity ka u1 sin theta 1 and u2 sin theta 2, after impact bhi aapko as it is appear hoga. Theek hai? Now coming to that point, due to the collision impulse or normal impulse, you can say velocity component along the common normal, it will change. Let us say that component as, now if I consider, so that component as, chalo assume kar rahe hain yahan pe, kis direction mein component change hoke ho raha hai, v1n. Clear? V1n kya hai yahan par? Component of velocity of m1 just after impact along the common normal. Aap isko isi direction mein assume kar sakte ho. ठीक है, हम इसको अपोजिट कंसीडर किए. नाउ सिमिलरली ऑन m2, m2 पे भी इस कॉमन नॉर्मल के जो अलोंग मोमेंटम है और यू कैन से वेलोसिटी, इट विल चेंज. सो इसके लिए सफिक्स यूज कर रहे v2n. क्लियर? सो v1n इज द वेलोसिटी कंपोनेंट अलोंग कॉमन नॉर्मल. ठीक है, एंड v2n इज द वेलोसिटी कंपोनेंट अलोंग कॉमन नॉर्मल जस्ट आफ्टर इंपैक्ट. एंड इफ यू कंसीडर द बिफोर इंपैक्ट, यू कैन से m1 is approaching towards m2 with velocity u1 cos of theta 1. Okay, and similarly m2 is approaching towards m1 with velocity u2 cos theta 2. Clear? And due to that normal impulse or collision impulse, velocity component along the common normal, it will change. Clear? Now what happens after impact? Clear? After impact aapko kaun sa velocity appear hoga? Clear? So one is the u1 sin theta 1 and second is the v1n. So isko hum alag se indicate kare. Now agar if I indicate diagram as, after impact body, that is the m1. Theek hai? So m1 mein aapko kaun kaun sa velocity appear hoga? One of the velocity along common tangent, it is जो एज इसमें कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है, यू वन साइन थीटा वन. एंड ड्यू टू नॉर्मल इम्पल्स वेलोसिटी चेंज हो रहा है कॉमन नॉर्मल का, और इसका वैल्यू क्या है, वी वन एन. क्लियर? सो रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ एम वन, इट विल बी द वी, और यू कैन से वी वन. और चलो हम मान रहे हैं कि इस कॉमन टेंजेंट से ये अल्फा एंगल पर रिफ्लेक्ट हुआ. क्लियर? सो हेयर v1 is the resultant velocity. So v1 ka magnitude kya ho jayega? It will be the vector summation of two component, v1n and u1 sin theta 1. Clear? So u1 sin theta 1 whole square plus v1n whole square. Clear? Follow kare? After impact, m1 kis direction mein malum hoga aapko? Is direction mein. Ye resultant direction. Theek hai? m1 ka. Similarly for m2 mass, okay, so after impact m2 ka velocity pe agar aap concentrate kar rahe ho, to one of the component, that is u2 sin theta 2, and other along the common normal, which is v2n. So resultant, you can say it will be directed along that direction. And if I consider that angle is alpha 2. Clear? So from here you can say the value of v2, it will be under root of resultant of these two. So it is u2 sin theta 2, just a vector addition, plus v2n whole square. Clear? So here v1, v2 are the resultant velocity of two body just after collision. V1 and v2 are the resultant velocity of m1 and m2 just after collision.
क्लियर, वेलोसिटी मैग्नीट्यूड, अगर हम स्पीड यहाँ पर देखेंगे तो वी वन का मैग्नीट्यूड इतना हो रहा है, वी टू का मैग्नीट्यूड इतना हो रहा है. सो दैट इज द सिचुएशन जस्ट आफ्टर इम्पैक्ट. ये जो सिचुएशन दिखाए इट इज जस्ट आफ्टर कोलिजन. फॉलो कर रहे? सो क्लियरली आफ्टर इम्पैक्ट बॉडी विल मूव ऑन डिफरेंट स्ट्रेट लाइन. सो यू कैन से कोलिजन इज 2D. दैट इम्प्लाई 2D कोलिजन. ठीक है. नाउ लुक हियर, इफ आई कंसिडर अल्फा वन, सो फ्रॉम वेक्टर कॉन्सेप्ट यू कैन से टेन अल्फा वन विच इज इक्वल टू वी वन एन डिवाइडेड बाई डैट वन. सो इट इज टेन इनवर्स ऑफ वी वन एन डिवाइडेड बाई यू वन साइन ऑफ थीटा वन. ओके, दैट इज कहीं भी आपको पूछा जाएगा तो आप फाइंड आउट कर सकते हो. एंड अल्फा टू का वैल्यू क्या होगा? इट इज टेन इनवर्स ऑफ वी टू एन डिवाइडेड बाई यू टू साइन थीटा टू. ओके, सो व्हाट वुड बी द एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन? तो अगर हम एम वन के लिए एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन देख रहे हैं, सो बिफोर इम्पैक्ट एम वन का जो वेलोसिटी था दैट इज अलोंग दिस डायरेक्शन, ये यू वन है. बिफोर इम्पैक्ट यू वन वेलोसिटी से जा रहा था और लाइन ज्वाइनिंग सेंटर के अलोंग दैट एंगल इज थीटा. सो अगर आपको एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन पूछा जा रहा है, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है? इनिशियल डायरेक्शन और ये क्या है? फाइनल डायरेक्शन. ठीक है, सो एक टर्म हम यूज कर रहे हैं एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन विच इज एंगल बिटवीन फाइनल डायरेक्शन एंड इनिशियल डायरेक्शन. ओके, सो फॉर एम वन इफ आई कंसिडर हेयर एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन, सो वॉट वुड बी द एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन फॉर एम वन? सो डिविएशन फॉर एम वन यू कैन से लुक हियर दैट डायग्राम. इन दैट डायग्राम यू कैन से इट इज द इनिशियल डायरेक्शन ऑफ एम वन और ये फाइनल डायरेक्शन एम वन को, तो कितने एंगल से डिफ्लेक्ट हुआ? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ये दैट इज द टोटल एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन. ये टोटल एंगल जो है, ये इनिशियल डायरेक्शन है, ये फाइनल है, तो इसको हम लोग इंडिकेट कर रहे हैं डेल्टा ऑफ एम वन से. ठीक है, सो वॉट वुड बी द डेल्टा ऑफ एम वन हेयर? इट इज 90 माइनस थीटा वन, 90 डिग्री माइनस थीटा वन प्लस टेन इनवर्स ऑफ, और यू कैन से अल्फा वन. सिंपली अल्फा वन ऑलरेडी हम लिख चुके हैं मैथमेटिकली आपको, सो इट इज अल्फा वन. इट इज द एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन फॉर एम वन. सिमिलरली एंड एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन फॉर एम टू इट विल बी 90 डिग्री माइनस थीटा टू प्लस अल्फा टू. अल्फा वन अल्फा टू को आप इनवर्स फंक्शन में लिख सकते हो. हियर आई हैव रिटन इन टर्म्स ऑफ टेन इनवर्स, है ना, यू मे राइट इट इन टर्म्स ऑफ साइन इनवर्स कॉस इनवर्स, जस्ट मैथमेटिकल पार्ट हो गया वो. ठीक है, सो एम टू का आप देख लो, एम टू के लिए एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन क्या हो? इट इज द इनिशियल डायरेक्शन ऑफ एम टू. एम टू इनिशियली इस डायरेक्शन में हम कंसिडर किए थे यू टू, एंड दैट एंगल इज थीटा टू. ठीक है, फाइनली इट इज मूविंग इन दैट डायरेक्शन. सो टोटल एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन इज दैट वन. ठीक है, सो इट इज द डेल्टा ऑफ एम टू, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन फॉर एम टू. सो बेसिकली आप क्या देख रहे हो, इन 2D कोलिजन बॉडी विल मूव ऑन डिफरेंट स्ट्रेट लाइन आफ्टर इम्पैक्ट. क्लियर, सो यहाँ पे आप क्या देखे कि हम जो कंसिडर किए उसमें एजम्पशंस क्या लिए थे कि फ्रिक्शनलेस बॉडी का इंट्रैक्शन हो रहा है तो फ्रिक्शनल इम्पल्स नहीं है. ठीक है, सो इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जो रिजल्टेंट इम्पल्स है वो कॉमन नॉर्मल के अलोंग है. सो दैट इज ऑल्सो नोन एज द लाइन ऑफ इम्पैक्ट इन दिस सिचुएशन. लाइन ऑफ इम्पैक्ट हेयर दैट इज द कॉमन नॉर्मल हेयर बिहेव्स एज अ लाइन ऑफ इम्पैक्ट. ओके, नाउ अब आपको जैसे फाइंड आउट करना है, इसमें फाइंड आउट क्या करना रहेगा? अगर हम वी वन और वी टू फाइंड आउट करना चाह रहे हैं या फिर एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, सो फाइंड आउट करने के लिए आपको जो टर्म ऑब्टेन करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म क्या रहेगा? वी वन एन एंड
V2N. Clear? So you may write it as to obtain V1 and V2. Clear? So we have to find out first of all V1N and V2N, because V1N और V2N आप obtain कर सकते हो अगर ये दोनों value आपको मालूम है. Already हम mathematical expression बता चुके हैं. V1N का mathematical expression क्या होगा? Look here, it is the resultant velocity magnitude of M1 and it is the resultant velocity magnitude of M2. Okay, so basically you have two unknown, V1N and V2N. So you have to require two equations. Clear? So आपको ऑलरेडी हम बता चुके हैं कोलिजन हो रहा है ना. तो इफ यू आर टेकिंग टू एज ए सिस्टम सो यू मे अप्लाई हियर द कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम. तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट इक्वेशन आएगा दैट इज वी शुड अप्लाई कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम. ठीक है, अब कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम सिस्टम किसे मानेंगे? तो हम दोनों को सिस्टम मान लिए, टेकिंग M1 and M2 as a system. If you take M1, M2 as a system, here in all directions CLM is applicable. So point kya hai? Here CLM applicable, conservation of linear momentum applicable in all direction. ठीक है, और एज पर रिक्वायरमेंट हम लोग इसको यूज करेंगे. ठीक है, और इसके बारे में हम डिटेल से आपको ऑलरेडी वीडियो लेक्चर में बता चुके हैं सीएलएम कैसे अप्लाई करना है. ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली क्या था, टू बॉडी है M1 एंड M2, उसका इंट्रैक्शन हो रहा है. ठीक है, सो अगर हम जनरली कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग अप्लाई करें, ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ कॉमन नॉर्मल के लिए अप्लाई करो, बट इंपॉर्टेंट है कि आपको सीएलएम में एक इक्वेशन यूजफुल होगा. ठीक है, सो अगर हम इसको कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग यहाँ पे अप्लाई कर दें, ठीक है, इन जनरल बी अप्लाई अलोंग कॉमन नॉर्मल. ओके, सो इफ आई एम टेकिंग दैट डायरेक्शन एज पॉजिटिव, सो बिफोर इंपैक्ट M1 इज मूविंग विथ वेलोसिटी U1 cos of θ1. क्लियर, एंड M2 इज मूविंग अलोंग कॉमन नॉर्मल विथ वेलोसिटी U2 cos θ2. And after impact, I have assumed its velocity is V1N and V2N. Okay? So, using conservation of linear momentum, you can say M1 U1 cos of θ1 minus M2 U2 cos of θ2 going to be equal to M1 V1N. You have to put here negative because I have taken that direction as positive, plus M2 V2N. ये V2N और V1N के direction assumptions पे depend करेगा. आप चाहो तो V1N का direction इधर ही ले सकते हो, तो उसके according sign आएगा. इसलिए इसके लिए आपको tension नहीं लेना. That is first equation. Another useful equation is definition of coefficient of restitution. ठीक है, तो second आपको apply करना है coefficient of restitution. Coefficient of restitution. It is E. Okay? और अगर आप coefficient of restitution use नहीं कर रहे हो तो अगर ध्यान देना है कि if elastic collision, so in that case you may apply कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी. ठीक है, लेकिन ये सिर्फ किस केस में अप्लाई करना है? एज ए सेकेंड इक्वेशन. सेकेंड इक्वेशन हम लोग जनरली क्या यूज करते हैं? कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन. बट इफ इलास्टिक कोलिजन यू मे अप्लाई द कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी ऑल्सो. ठीक है, नाउ कमिंग टू दैट पॉइंट, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन. तो इसके बारे में भी हम डिटेल से बता चुके हैं. यू नो ई इज द वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन जस्ट आफ्टर इंपैक्ट, वेलोसिटी ऑफ separation just after impact. Clear?
to the velocity of approach just before impact. अब important point क्या है कि किस direction में apply करते हैं, तो इसके बारे में भी बता चुके हैं आपको. It is applied along the direction of resultant impulse. Along the direction of resultant impulse at the colliding point. Okay, so in this setup, if I consider two spherical section body like a sphere in track, then तो इस केस में अगर E को अप्लाई करोगे तो चूंकि हम फ्रिक्शनलेस कंसीडर किए हैं, ध्यान देना, सो इंट्रैक्शन पॉइंट कौन सा है, दैट पॉइंट इज द इंट्रैक्शन पॉइंट. इस पॉइंट पे देखो बाय डिफॉल्ट जो रिजल्टेंट इंपल्स है दैट इज अलोंग द कॉमन नॉर्मल. क्लियर, सिर्फ एक ही इंपल्स आ रहा है यहाँ पे, सो यू कैन से आई रिजल्टेंट इट इज इक्वल टू आई सी और इट इज इक्वल टू आई एन. ठीक है, सो हम लोग को E को किस डायरेक्शन में अप्लाई करना होगा, अलोंग द डायरेक्शन ऑफ कॉमन नॉर्मल हेयर. ठीक है, इन दिस सेटअप रिजल्टेंट इंपल्स इंपल्स अलोंग द कॉमन नॉर्मल. ठीक है, व्हाई, सिंस फ्रिक्शनल इंपल्स क्या है, जीरो है, सो वी शुड अप्लाई अलोंग हेयर कॉमन नॉर्मल. तो ई अगर हम कॉमन नॉर्मल के अलोंग अप्लाई कर रहे हैं तो आप बताओ कि वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या होगा. तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या है, ये इस डायरेक्शन में आ रहा है यू वन कॉस थीटा वन से. ठीक है, एंड एम टू इज मूविंग अलोंग दैट डायरेक्शन विथ यू टू कॉस थीटा टू. सो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच इट विल बी यू वन कॉस ऑफ थीटा वन माइनस ऑफ माइनस यू टू कॉस थीटा टू. So basically it will be positive. Clear? And velocity of separation after impact, aap maane ho it is moving with V1N and it is moving with V2N. Okay? So what would be the expression? So you can say it is V2N minus of minus V1N. Clear? So basically V1N plus V2N divided by U1 cos theta 1 plus u2 cos theta 2. So now you have two useful equations, one by using conservation of linear momentum and second by using coefficient of velocity fusion. So using these two you can obtain the value of v1n and v2n, or you can find out the value of v2n or resultant velocity of m1 and m2 after impact, or you can also obtain the angle of deflection of two body. Clear? So that is the basic कॉन्सेप्ट ऑफ 2D कोलिजन. ठीक है, इस पॉइंट पे ध्यान देना है कि अगर कोलिजन पॉइंट पर रिजल्टेंट इंपल्स नॉर्मल के लॉन्ग नहीं है तो जो रिजल्टेंट डायरेक्शन उधर आपको अप्लाई करना है. सो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन उस डायरेक्शन में आपको कंसिडर करना है. तो मोर ऑर लेस जितने भी क्वेश्चन है आपको इसी कॉन्सेप्ट पे पूछे जाएंगे. ठीक है, क्या क्या पूछा जाता है 2D कोलिजन में, आफ्टर इम्पैक्ट वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड बताओ, लॉस ऑफ एनर्जी बताओ, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन पूछा जा सकता है, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन पूछा जा सकता है. ठीक है, सो आई थिंक नाउ यू कैन सॉल्व ऑल सेटअप. क्लियर.